हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम एवरीवन। उम्मीद करता हूँ सब आप लोग ठीक होंगे। ये देखें नाज़रीन, हमने शाम को कबूतर निकाले हुए हैं। बहुत ही माशाल्लाह लड़ाकू कबूतर हैं और माशाल्लाह आप देख सकते हैं कितने प्यारे लग रहे हैं। और माशाल्लाह हमने इन्हें लड़ाना भी है और आप चेक कर रहे हैं कितने प्यारे कबूतर रंगदार और 3 ऊपर भी बैठे हुए हैं। माशाल्लाह देख सकते हैं आप। आज हमने इंशाल्लाह इन्हें उड़ाना भी है और लड़ाएंगे भी। ये देख सकते हैं ये हमने नए लेके आए हैं और ये बैठे हुए हैं। और इधर भी हमने इनके छोटे छोटे घर भी बनाए हुए हैं। ये भी देख सकते हैं नाज़रीन, जो हमसे मांगते हैं कि मादी चाहिए या हमें नर चाहिए, उनके लिए ये अलहदा रखे हुए हैं। तो जिस भाई को भी चाहिए होगा वो बता सकते हैं हमें, हम इंशाल्लाह उनके लिए भी लेके रखेंगे। तो ये काफ़ी लोगों ने कहा था तो फिर उनके लिए जो है ना हमने अलहदा भी रखे हुए हैं। तो इनकी प्राइस भी 200 आपको बता दी जाएगी। देख रहे हैं माशाल्लाह कितने प्यारे प्यारे कबूतर हैं। अगर किसी भाई को भी चाहिए हो तो वो बता सकते हैं। ये देख सकते हैं नाज़रीन, हमने इन्हें भी उड़ाना है। अभी ये नए लेके आए हैं खोखे वाले, माशाल्लाह लड़ाके हैं। अभी पहली परवाज़ है, इंशाल्लाह इन्हें उड़ाते हैं फिर लड़ाएंगे। फिर इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में बनाऊंगा, फिर वो आपको दिखाएंगे वो कबूतर भी। ये वाले कबूतर दूसरी दफ़ा उड़ाएंगे। तो नाज़रीन चलते हैं और उड़ाते हैं अपने कबूतर। और मेरे साथ मेरे भाई भी हैं, चलो वीडियो बनाने में मुझे आसानी हो जाएगी। ठीक है भाई, हम ये उड़ाने लगे हैं कबूतर। आप चेक कर सकते हैं इनकी माशाल्लाह परवाज़, और हम लड़ाएंगे भी। ये पहली परवाज़ है, ये देख सकते हैं नाज़रीन माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये उड़े हैं माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं नाज़रीन आप। माशाल्लाह कितनी प्यारी परवाज़ कर रहे हैं माशाल्लाह। ये हम अभी लड़ाएंगे भी। तो ये माशाल्लाह काफ़ी दूर जा चुके हैं। तो ये माशाल्लाह माशाल्लाह देख सकते हैं आप नाज़रीन माशाल्लाह। ये क्या, ये तो नीचे से भी उड़ रहे हैं। अभी इंशाल्लाह लड़ाएंगे कि अभी नीचे से भी कबूतर उड़ना शुरू हो गए हैं। सूरज की तरफ से नीचे वाली साइड से भी कबूतर अभी नज़र आए हैं मुझे। तो इंशाल्लाह हम लड़ाएंगे आपके सामने। माशाल्लाह कबूतर आपको नज़र आ रहे हैं माशाल्लाह कितनी प्यारी परवाज़ करते हुए। ये आप देख सकते हैं नाज़रीन, ये हमारे कबूतर काफ़ी दूर पहुंच चुके हैं। तो ये आप चेक कर सकते हैं नाज़रीन। किसी भाई को भी कबूतर चाहिए तो वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। तो गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करें। सबको वेलकम हो गया भाई, ये चेक कर सकते हैं।